तीन जन सुशांत खेती मलय मांत आयन गागिरा ये गाई चोराड़ी थे कि सी जो पारे ना दमकल वाला डकैकिना से गाई को पुणी उद्धार कले। केत उद्धार कार्य चलछि दुईटार उद्धार कार्य चलने अधा गाई उद्धार गाई गला अधा अच्छी से उद्धार कार्य जारी रही। आज सका गाँव समस्त गाई खंडी को जाते चरिया किंतु हठात पानी माड़ी आसबार गाई मैंने आसी पारे नहीं कि 2 जन 3 जन लोक भी आसी पारे ना ओडार टीम आसी उद्धार कर चलछि। से आम गाँव से मेघा जो अच्छा 2 जन एमती से रही ड्यूटी चलता खंडी से रही तो किए खबर देवार ओडार टीम आसछन्ती उद्धार चलछि। बर्तमान 2-3टा गाई भी उद्धार कले आहरी उद्धार भी चलछि। बर्तमान 10-15 फुट गाई भी सेपटे अच्छा।